إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العزت کے لیے جو ہم سب کا خالق مالک اور رازق ہے جس نے ہم سب پہ یہ انعام کیا کہ ہمیں انسان بنایا جانور نہیں بنایا دوسرے نمبر پہ اس کا یہ انعام ہے کہ انسانوں میں سے ہمیں انسان ہی رکھا ایسا انسان نہیں بنایا جو جانوروں کی طرح زندگی گزار رہا اس نے ہمیں ایمان لانے کی توفیق بخشی اس نے ہمیں توحید اختیار کرنے کی توفیق بخشی اس نے ہمیں دینی مجالس میں حاضر ہونے کی توفیق بخشی یہ اس کے بڑے بڑے انعامات ہیں کثرت سے درود و سلام ہو امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ جن کی تعلیمات پہ عمل کرنے سے ہی انسان نجات پا سکتا ہے جن کی تعلیمات سیکھنے میں ہی انسان کے لیے کامیابی ہے اللہ رب العزت قرآن حکیم میں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی احادیث میں بار بار علم لینے کی ترغیب دیتے ہیں یہاں پہ پہلا سوال یہ ہے کہ جب قرآن و حدیث میں علم لینے کی ترغیب دی جاتی ہے تو اس سے مراد کون سا علم ہے کمپیوٹر سائنس کا علم یا میڈیکل سائنس کا علم کون سا علم اس سے مراد ہے جی پہلا سوال تو آپ لوگوں سے یہی ہے جی ہاں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ قرآن و حدیث میں علم کی ترغیب دی جاتی ہے اور ہم اسے فٹ کر دیتے ہیں میڈیکل سائنس کے جبکہ قرآن و حدیث میں جب علم کی ترغیب دی جاتی ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ انسان کو معلوم ہو کہ مجھے کیوں پیدا کیا گیا انسان کو معلوم ہو کہ میرا خالق کون ہے انسان کو یہ معلوم ہو کہ میرے خالق کا تعارف کیا ہے انسان کو یہ معلوم ہو کہ میرے رب کے کون کون سے نام ہیں میرے رب کے کون سے نام کا کیا مطلب ہے اور اس سے کون سا عقیدہ اخذ ہو سکتا ہے میرے رب کی صفات کیا ہے میرے رب کا میرے لیے پیغام کیا ہے میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے میرے رب نے مجھے کن چیزوں کا آرڈر دیا ہے اور کن چیزوں کو میرے رب نے ممنوع قرار دیا ہے یہ وہ علم ہے جس کی ترغیب قرآن میں آئی ہے جس کی ترغیب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث میں آئی ہے انسان کو معلوم ہو کہ میرے نبی کون ہیں میرے نبی کے میرے اوپر حقوق کیا ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کیا ہے ان کا مقام کیا ہے ان کا مرتبہ کیا ہے اور
میں نے ان کے اوپر ایمان کیسے لانا ہے، ان کے اقوال کی، ان کے اعمال کی کیا حیثیت ہے، کیا ان کے اقوال اور ان کے اعمال معلوم ہو جانے کے باوجود دائیں بائیں دیکھنا جائز ہے؟ میرے والدین کے حقوق کیا ہیں، خاوند کے حقوق کیا ہیں، بیوی کے حقوق کیا ہیں، رشتہ داروں کے حقوق کیا ہیں، پڑوسیوں کے حقوق کیا ہیں؟ یہ ہے وہ علم جس کی ترغیب قرآن و حدیث میں آئی ہے. دوسرے نمبر پہ میرا آپ لوگوں سے سوال یہ ہے کہ جب قرآن و حدیث میں علم کی ترغیب آتی ہے تو اس کے مخاطب کون ہیں، مرد یا عورتیں؟ دونوں ہی ہیں. جی ہاں، قرآن و حدیث میں جب کوئی بھی آرڈر دیا جائے، صرف علم کی بات نہیں ہو رہی، کوئی بھی آرڈر دیا جائے وہ آرڈر جہاں مردوں کے لیے ہے وہاں پہ وہ آرڈر عورتوں کے لیے بھی ہے. دین ایک ہے، نبی ایک ہے تو دین بھی ایک ہے. جو دین مردوں کے لیے ہے وہی دین عورتوں کے لیے ہے. کہیں کہیں کوئی فرق ہے تو وہ شریعت نے بتا دیا، جہاں پہ شریعت نے فرق نہیں بتایا وہاں مردوں عورتوں کے لیے شریعت ایک ہی. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا روایت کرتی ہیں، دیگر صحابہ کرام بھی روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا، اور یہاں پہ نوٹ کیجئے گا حدیث کو روایت کرنے والی خاتون ہیں. آج ہمارا موضوع کیا ہے؟ عورتیں اور تعلیم. تو یہاں پہ حدیث روایت کرنے والی کون ہے؟ ام المؤمنین عائشہ. کہتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا کہ ایک آدمی رات کو خواب دیکھتا ہے اور خواب میں دیکھتا ہے کہ اسے اہتمام ہو گیا ہے، صبح اٹھتا ہے تو اس کے کپڑے پاک صاف ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، جسم میں بھی کوئی نشانی نہیں ہے اہتمام کی، تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ یہ سوال مردوں کے بارے میں ہو رہا ہے کہ عورتوں کے بارے میں؟ مردوں کے بارے میں. اور یہ حدیث کون بیان کر رہی ہے؟ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا. تو عورت کی یہ شان ہے کہ اسے نہ صرف وہ احادیث معلوم ہوں جن کا تعلق عورتوں سے ہے، بلکہ وہ احادیث بھی معلوم ہوں جن کا تعلق مردوں سے ہے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس سوال کے جواب میں فرماتے ہیں کہ ایسا آدمی غسل نہیں کرے گا، غسل کیے بغیر وہ نماز پڑھ سکتا ہے. پھر سوال کیا گیا، ایک اور آدمی ہے، اس نے کوئی خواب نہیں دیکھا، اس نے احتلام کے بارے میں رات نیند میں کوئی چیز نہیں دیکھی، صبح اٹھتا ہے تو اس کی شلوار میں احتلام کے نشانات موجود ہیں، جسم پہ احتلامات کے احتلام کے نشانات موجود ہیں، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ وہ غسل کرے گا. میں بیان کیا کرنا چاہتا ہوں؟ بیان یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا، میں نے کس عورت کا نام لیا تھی؟ ام سلیم. یہ کس صحابی کی والدہ ہیں اور کس صحابی کی بیگم ہیں؟ جو بتا سکتا ہے وہ ہاتھ کھڑا کرے، ویسے کوئی بات نہ کرے. ام سلیم کس صحابی کی والدہ ہیں اور کس صحابی کی بیگم ہیں؟ ہاتھ کھڑا کرے. جی پھر ہاتھ، ایک ہی ہاتھ کھڑا ہوا ہے، ان کا پہلے ہوا ہے، سنے پہلے ان کا ہاتھ کھڑا ہوا. جی بتائیں گے. جی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ اور حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کی. چلے انعام آپ کو دے دیتے ہیں، تھوڑی سی کمی رہ گئی ہے. یہ حضرت انس کی کیا ہے؟ والدہ ہے انس بن مالک کی رضی اللہ تعالی عنہ، اور ابو طلحہ ان کی کیا ہے؟ وائف ہے. اور شادی کیسے ہوئی ان کی آپس میں؟ یہ موضوع دو منٹ کے لیے میں ذرا لیٹ کر رہا ہوں. فی الحال یہ ہے کہ ام سلیم سوال کر رہی ہیں، خاتون ہیں،
दीन के मामले में कोई हया नहीं है, दीन के मामले में कोई शर्म नहीं है। यहाँ पे सूरत हाल ये है कि बहनों के साथ बैठकर इंडिया की गंदी फिल्में देखते हैं, गंदे ड्रामे देखते हैं, और जब मौलवी साहब से मसला पूछने की बारी आती है फिर कहते हैं यार मौलवी साहब ने क्या किया, कैसे अजीब अल्फाज इस्तेमाल किए, खुली खुली बातें कर रहे थे हमारे छोटे छोटे बच्चे। अभी एक दो महीने पहले की बात है, मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज भेजा गया एक साहब बड़े परेशान, कह लगे शेख साहब का एक क्लिप है बड़ा अच्छा है, बहुत शानदार है, मैं अपनी औलाद को सुनाना चाहता हूं लेकिन सुना नहीं सकता क्योंकि शेख साहब ने उसमें एक लफ्ज बहुत बुरा इस्तेमाल किया। मैं डर गया, पता नहीं मैंने क्या लफ्ज इस्तेमाल कर लिया। लफ्ज क्या इस्तेमाल किया जी? शर्मगा। लफ्ज क्या इस्तेमाल किया था मैंने? शर्मगा। और वो तजवीज दे रहे थे इसकी जगह पे क्या कहना चाहिए था? प्राइवेट पार्ट। सुभान अल्लाह। मैंने कहा शर्मगा के क्या मतलब है? शर्म वाली जगह। और ये नाम उर्दू में इसलिए रखा गया कि आप उस उज़्व का नाम ना लें, ये कहते शर्म वाली जगह, तो इससे बेहतर लफ्ज क्या होगा? तो कहने का मतलब ये है कि गंदी फिल्में देखेंगे घर में, सुबह शाम बच्चों को दिखाएंगे, आपकी अपनी बेटी आपके सामने डांस कर रही है, खुश हो रही है, और जो ही मौली साहब को मसला बताएंगे यार बच्चे बैठे हुए थे क्या किया है? तो उम्मे सुलेम कहती है अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम दीन के मामले में कोई शर्मो हया नहीं है, अल्लाह ताला हया नहीं करते हक बात बयान करने से। ये बताइए कि जो मसला आपने मर्दों के बारे में बताया है ये मसला औरतों के बारे में कैसे है? अगर कोई औरत रात को पानी देखे, सुबह पानी देखे, तो उस पर गुस्ल वाजिब होगा या नहीं होगा? उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा तशरीफ फरमा थी, उन्होंने तो अपना चेहरा छुपा लिया, क्या कर लिया, और कहा उम्मे सुलेम तूने तो ऐसा ये सवाल करके औरतों को रुसवा कर दिया है, यानी कि तूने जो सवाल किया है ये मुनासिब नहीं है, तेरे सवाल करने से औरतें रुसवा हो गई हैं। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने उम्मे सुलेम की हौसला अफजाई की कि ये सवाल बनता है, ये सवाल करना चाहिए, और आपने जवाब ये दिया कि औरत का मामला भी वही है जो मर्दों का है, और अल्फाज आपने क्या इस्तेमाल किए? अन्निसाउ शकायकुर रिजाली, औरतें और मर्द उन दोनों के लिए शरीयत एक है, जो मसला मर्दों के लिए है वही मसला औरतों के लिए है, जो हुक्म मर्दों के लिए है वही हुक्म औरतों के लिए है, दोनों के लिए एक शरीयत है, दोनों के लिए एक दीन नाज़िल हुआ है। ये सारी रिवायत मैंने क्यों बयान की? कौन सा भाई बताएगा और इनाम पाएगा? ये सारी लंबी चौड़ी रिवायत मैंने क्यों बयान की है? जी औरतों की तालीम और तरबियत के लिए औरत को दीन का इल्म होना चाहिए। अब सूरत ये रिवायत बयान करके कैसे पता चला? इस रिवायत से पता चला कि हजरत उम्मे सुलेम जो है वो पूछ रही है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उसको जिससे ये अखद होता है कि औरत को भी ये शौक रखना चाहिए अल्लाह आपका भला करेंगे। जवाब अगरचे आपका भी ठीक है, मैं गलत नहीं कहता इसको, लेकिन जो मैं चाह रहा हूँ ये वो नहीं है। जी अल्लाह ताला हक बयान करने से शर्माता नहीं है? नहीं मेरे भाई, जवाब आप लोगों के ठीक है, फर्क नहीं है, तो फिर इसे इलम कैसे निकल आया? आ जाए वैसे आप आ जाए जी, इस हदीस के आखिर में क्या आया है? आधे आधे नाम में लिख, इस हदीस के आखिर में क्या आया है कि जो शरीयत मर्दों के लिए है वही शरीयत औरतों के लिए है। तो जहां जहां पे अल्लाह ताला ने इलम सीखने की तरगीब दी है, इलम सीखने का हुक्म दिया है, वहां ये हुक्म औरतों के लिए वैसे ही है जैसे मर्दों के। और यहां से ये मसला भी हल हो गया कि मर्दों औरतों की नमाज में फर्क है मेरे भाइयों। हमारे बहुत से भाई, हमारे बहुत से दोस्त, उनकी बीवियां जब नमाज पढ़ती हैं तो उनका तरीका नमाज मर्दों से मुख्तलिफ होता है, लेकिन हमारी ये बहनें जब मदीना पहुंचती हैं तो परेशान हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि वहां पे अरबी औरतें बिल्कुल वैसी नमाज पढ़ रही होती हैं जैसे मर्द नमाज पढ़ते। अच्छा, यहां पर ये हमारी माए बहने उन औरतों पर तनकीद करती हैं जो मर्दों के तरीके के मुताबिक नमाज पढ़ी,
वहां जाके बेचारी परेशान हो जाती है। तो इसका हल क्या है कि मेरे भाइयों, हमारे कई मोहतरम उलमाए किराम ने फतवे दिए, उन्होंने कहा कि मर्दों औरतों में फर्क होना चाहिए, क्योंकि औरत पर्दा की चीज है, इसलिए सजदा करे तो आपस में क्या करे, सिमट जाए, अपनी टांगे पेट के साथ लगा ले, ये कर ले वो कर ले, ये उनके ख्यालात हैं, सोच भी अच्छी होगी, नीयत भी अच्छी होगी, लेकिन इस फर्क पे कोई दलील नहीं है। इसलिए सही बात यह है कि अल्लाह अकबर से लेकर अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह तक मर्दों औरतों की नमाज का तरीका एक नहीं, बिल्कुल एक। नमाज से पहले फर्क है, मिसाल के तौर पे औरत अजान नहीं देगी, मर्द अजान देंगे। और उसे कहा गया तुम्हारी नमाज कहां पे अफजल है, घर में। मर्द से कहा गया तुम्हारे ऊपर वाजिब है कि मस्जिद में आके नमाज पढ़ो। ये सारे फर्क नमाज शुरू करने से पहले पहले है, लेकिन अल्लाह अकबर से लेकर सलाम फिरने तक मर्दों और औरतों की नमाज में कोई फर्क नहीं है। हाँ, नमाज से पहले पहले फर्क है। और उससे कहा जाएगा क्या कि जब तक तुम्हारा सर झुका हुआ नहीं होगा तुम्हारी नमाज, मर्दों औरतों की नमाज में ये भी फर्क है ना, जो नमाज शुरू होने से पहले पहले है, कि औरत का सर अगर मुकम्मल तौर पर ढका हुआ नहीं है तो उसकी नमाज नहीं होगी, जबकि मर्दों का अगर सर नंगा है तो नमाज हो जाएगी, नमाज हो जाएगी, लेकिन क्या होगी, मकरूह होगी ना, मकरूह नहीं होगी। जी हाँ, नमाज बिल्कुल सही जाएगी, जैसे सहाबा इकराम की सही हो जाया करती थी। सहाबा इकराम अमीर आदमी थे कि गरीब थे, उनके अलमारी में घर में कितने सूट लटके होते थे एक वक्त में, और कितने सूट होते थे उनके पास एक वक्त में। आम तौर पे सहाबा इकराम के पास सिर्फ एक चादर होती थी, एक चादर, सिर्फ एक चादर, दो भी नहीं, कितनी, एक चादर, उसी में नमाज पढ़ते थे। जब एक चादर में पढ़ते थे तो कंधे से बड़ी मुश्किल से शुरू होती थी और पिंडलियों तक खत्म हो जाती थी। और नबी अलैहिस्सलाम ने उन हालात में कहा था कि तुम में से कोई भी एक चादर में इस अंदाज से नमाज ना पढ़े कि चादर का कुछ भी हिस्सा कंधे पे ना हो, यानी कि चादर का कुछ ना कुछ हिस्सा कंधे पे होना चाहिए। तो मेरे भाइयों, कहने का मतलब यह है कि मर्दों औरतों की नमाज में अल्लाह अकबर से लेकर सलाम फिरने तक कोई फर्क नहीं है, क्योंकि आप फरमा रहे हैं अन्निसाउ शकाइकुर रिजाली। तो कुरान और हदीस में जहां जहां पे इल्म की तरगीब आई है, वो तरगीब जैसे मर्दों के लिए है वैसे ही औरतों के लिए है। अल्लाह ताला फरमाते हैं हल यस्तवी लदीन यालमून वल्लदीन ला यालमून, क्या वो लोग जिनके पास इल्म की दौलत है और वो लोग जो इल्म की दौलत से महरूम हैं, क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं? क्यों जी, क्या जवाब है? ये दोनों बराबर नहीं हो सकते, जैसे अंधा और बीना ये बराबर नहीं हो सकते। वो शख्स जिसको अल्लाह ने कुव्वत समाअत दी है और जो कुव्वत समाअत से महरूम है, ये बराबर नहीं हो सकते। ऐसे ही मेरे भाइयों, इल्म वाला जिसके पास अल्लाह की जात के बारे में इल्म है, जिसके पास शरीयत का इल्म है, जिसके पास अकीदे का इल्म है, ये और वो इंसान जो इंग्लिश का मास्टर है, मैथ का मास्टर है, मेडिकल का मास्टर है, लेकिन कुरान और हदीस के इल्म से महरूम है, ये दोनों कभी भी बराबर नहीं हो सकते। तो ये आयत तरगीब दे रही है इल्म लेने की। किसको तरगीब दे रही, मर्दों को कि औरतों को? दोनों को तरगीब दे रही है। अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीन आमनू क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, ए ईमान वालों, अपने आप को, अपने अहलो याल को, अपनी वाइफ को, अपने बच्चों को जहन्नम की आग से बचा लो। वो जहन्नम जो इतनी खतरनाक है, इतनी हौलनाक है कि उसका ईंधन गैस नहीं, उसका ईंधन तुम्हारी बिजली नहीं, उसका ईंधन तुम्हारी लकड़ियां नहीं, उसका ईंधन तुम्हारे कागजात और औराक नहीं, उसका ईंधन पत्थर होंगे या फिर वो लोग होंगे जिन्हें जहन्नम की आग में फेंका जाएगा।
तो ये आयत कह रही है अपने घर वालों को और बच्चों को जहन्नम की आग से बचा लो। कैसे बचाएंगे? यानी कि उनको दीन का इलम दो, उन्हें सही अकीदे का इलम दो, उन्हें नमाज पढ़ने का दुरुस्त तरीका सिखाओ, उन्हें तौहीद के बारे में बताओ, उन्हें बताओ कि कौन से अल्फाज इंसान को शिर्क में मुब्तला कर देते हैं, कौन से अल्फाज है जिनसे इंसान काफर हो जाता है। ये इल्म उनको दो, उन्हें नेकी का हुक्म दो, उन्हें बुराई से रोको। तो इस ऐसे भी पता चला कि अपनी बीवी को और अपने बच्चों को कुरान और हदीस का इल्म देना चाहिए और इस मामले पर तवज्जो देकर उन्हें जहन्नम की आग से बचाना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत इलम के जरिए इलम वालों की शान बुलंद करते हैं, उनका मकाम बुलंद करते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान हकीम में, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इदा क़ील लकुम तफस्सहू फिल मजालिस फफ्सहू यफ्सहिल्लाहु लकुम वइदा क़ील इन्शुज़ू फन्शुज़ू यरफ़अल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। इस आयत का खुलासा और मफ़हूम यह है कि अल्लाह ताला ईमान वालों की शान बुलंद करते हैं, इस वजह से ईमान की वजह से अल्लाह ताला ईमान वालों की शान बुलंद करते हैं, किस वजह से बोलिए जरा, ईमान की वजह से। और जो कुछ कुरान पे ईमान लाए और कुछ पे ईमान ना लाए, कुछ हदीसों को मान ले कुछ हदीसों को ना माने, क्या उसकी शान में इजाफा होगा या कमी होगी? उसकी शान में इजाफा नहीं होगा बल्कि उसके काफिर होने का खतरा है, ईमान से महरूम होने का खतरा है। और मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि आज ऐसे लोग मौजूद हैं जो कहते हैं कि हम तौहीद के ऊपर हैं और वो शिर्क से अपनी तरफ से दूर रहते हैं, बिदआत से दूर रहने का दावा करते हैं, लेकिन वो नबी अलैहिस्सलाम की कई अहादीस को मानने से इनकार कर देते हैं, दावा ये करते हैं कि ये अहादीस नऊज बिल्ला कुरान के खिलाफ है, जबकि कभी भी कोई सही हदीस कुरान के खिलाफ नहीं हो सकती। जहां पे आपको लगे कि कुरान और हदीस में तजाद है, टकराव है, वहां पे मसला ये होगा कि वो रवायत ज़ईफ होगी, नबी अलैहिस्सलाम से साबित नहीं होगी, या रवायत दुरुस्त होगी, आपकी अकल में मसला होगा, हदीस में या कुरान में मसला नहीं होगा। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं मैं शान बुलंद करता हूं उनकी जो ईमान वाले हैं, वल्लदीन ऊतुल इल्मा, और फिर फरमाया ईमान वालों में से वो जिनको अल्लाह ने इल्म दे रखा है, इल्म की दौलत दे रखी है, उनकी शान अल्लाह मजीद बुलंद करते हैं। फरमाया था नबी अलैहिस्सलाम ने, इन्नल्लाहा यरफ़ु बिहादल किताब अक़वामा वयदउ बिही आखरीन। अल्लाह ताला इस किताब की वजह से, कुरान की वजह से, इस पे ईमान लाने की वजह से, इसकी तिलावत की वजह से, इसको समझने की वजह से, इस पे अमल करने की वजह से, इसको सीने के साथ लगाने की वजह से, इसको अपना आईन और कानून बनाने की वजह से अल्लाह ताला कई लोगों को शान देंगे, और इस पे ईमान न लाने की वजह से, इसकी तिलावत न करने की वजह से, इससे एराज करने की वजह से अल्लाह ताला कई लोगों को जलील और रुसवा कर देंगे। तो कुरान से क्या मिलती है फिर? जाग रहे हैं, सो रहे हैं? कुरान से क्या मिलती है शान? कुरान से मकाम मिलता है दुनिया में भी और आखिरत में भी, दुनिया में भी। और तो अगर मेरी कोई बेटी, मेरी कोई बहन, मेरी कोई माँ कुरान का इलम लेगी तो उसकी शान में इजाफा होगा या कमी होगी? उसकी शान में इजाफा होगा, दुनिया में भी अल्लाह शान देगा, आखिरत में भी अल्लाह शान देगा। और इसके कई मनाज़र आप सुबह शाम देखते हैं, जब रमजान का महीना आता है मुसल्ला इमामत पे आप किस बच्चे को खड़ा करते हैं जो मैट्रिक में टॉप करता है चकवाल को, टॉप करता है मुल्तान खुद को, उसे या उस बच्चे को जिसने स्कूल का मुंह भी नहीं देखा होता लेकिन कुरान का हाफिज होता है, उसे मुसल्ला इमामत में खड़ा किया जाता है। शान कुरान से मिलती है, और ये शान जैसे बच्चों को मिलती है मेरे भाइयों, कुरान की वजह से ऐसे ही शान बच्चियों को मिलेगी। इसलिए यहां से हमें सबक मिला कि अपनी बच्चियों को बच्चों की तरह कुरान और हदीस के इल्म से आरास्ता और पेरास्ता करें मेरे भाइयों।
नबी अलैहिस्सलाम की एक हदीस है जिसे इमाम बुखारी अपनी सही में लेकर आए हैं। मैं आपकी तवज्जो चाहूंगा उस हदीस पे। इमाम बुखारी बाप कायम करते हैं, बाप तालीमुर रजुली अमतहु व अहलहु, कि इंसान को चाहिए अपनी लौंडी को और अपने अहलो याल को दीन की तालीम दे। और फिर हदीस रिवायत करते हैं साले बिन हयान से, वो रिवायत करते हैं आमर बिन चराहील अशाबी से, वो रिवायत करते हैं अबू बुर्दा से, वो रिवायत करते हैं अबू मूसा अशरी से, कि फरमाया नबी अलैहिस्सलाम ने सलातुन लहुम अजरान, तीन तरह के लोग हैं जिन्हें दोहरा अजर मिलेगा, डबल अजर मिलेगा। ऐसे लोग कितने हैं जी जिन्हें दोहरा अजर मिलेगा? तीन। फरमाया नंबर एक, रजुलुन मिन अहलिल किताब आमन बि नबीहि व आमन बि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुरूशी तो पढ़ा करें मेरे भाइयों, दुरूस सवाब मिलता है। पहले नंबर पे वो आदमी जो यहूदी है या ईसाई है, अपने नबी पे भी ईमान लाया और फिर जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान लाया, इसको कितना अजर मिलेगा? डबल अजर। कि जब तक नबी अलैहिस्सलाम रसूल नहीं बने थे तब तक वो ईसा अलैहिस्सलाम की रिसालत पे ईमान लाए हुए था, मूसा अलैहिस्सलाम की रिसालत पे ईमान लाए हुए था। जब आपका जमाना शुरू हुआ तो आप पे भी ईमान ले आया, उसे दोहरा अजर मिलेगा। दूसरे नंबर पे फरमाया ورجل مملوك ادى حق الله وحق موالي, दूसरे नंबर पे वो गुलाम जो अपने मालिकों का हक भी अदा करता है और रब का हक भी अदा करता है। यहां पे अक्सर लोग मुलाजम पेशा होंगे, ऐसे ही है जी, मुलाजमत पेशा होंगे ना, मुलाजमत करने वाले हैं, चाहे सरकारी है चाहे प्राइवेट, ऐसे ही है। तो ये मेरे भाई ध्यान से सुने, बेहतरीन इंसान कौन है, दोहरा अजर लेने वाला कौन है, जो अपने मालिकों का भी हक अदा करे, अल्लाह का भी हक अदा करे, पांच वक्त की नमाजें वक्त पे अदा करे, कबीरा गुनाहों से दूर रहे, और फैक्ट्री जिसमें मुलाजमत करता है 8 घंटे ईमानदारी से मुलाजमत करे, ऐसे गोया के अपना काम है, दुकान पे काम करता है ऐसे काम करे गोया के अपनी दुकान है, स्कूल में पढ़ाता है स्कूल में ऐसे पढ़ाए गोया के अपना प्राइवेट स्कूल है। ये नहीं कि सारे काम कहां जाकर करने हैं, स्कूल में, फोन जल को करने हैं कहां जाकर, स्कूल में, क्योंकि सरकारी मुलाजिम हूं कोई पूछने वाला नहीं, नहीं पूछने वाला है वो देख रहा है तुम्हारा एक एक फूल, तुम्हारी एक एक हरकत उसके इल्म में है, तुम उससे छुप नहीं सकोगे। इन्नल्लाहा ला यख्फा अलैहि शैउन फिल अर्दि वला फिस समा, अल्लाह से कोई भी चीज मख्फी नहीं है, ना आसमानों में ना जमीन में। मेरे भाई आप जहां भी मुलाजमत करते हैं, सरकारी मुलाजम है या प्राइवेट मुलाजम है, ईमानदारी से मुलाजमत करें, अल्लाह का भी हक अदा करें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको दोहरा अजर देगा। तीसरे नंबर पे फरमाया एक आदमी है जिसकी लौंडी है। हाँ जी, आप में से किसी के घर में लौंडी है जी, हाथ खड़ा करें। आप में से किसके घर में लौंडी है, जरा हाथ खड़ा करें ईमानदारी से। यार किसे, किसी के घर में भी नहीं, क्यों शर्मा रहे हैं? इसका मतलब है कि मसला मालूम है आप सबको कि लौंडी किसको कहते हैं। जी हाँ, आजकल लौंडियां नहीं है, वो जी साहब हाथ खड़ा कर दिया जी। चले जी, तो फरमाते हैं नबी अलैहिस्सलाम के तीसरे नंबर पे वो आदमी जिसके घर में लौंडी है, और आजकल दुनिया में लौंडियां नहीं है, पहले जमाने में हुआ करती थी। तो वो आदमी जिसके घर में लौंडी है, वो लौंडी के साथ बीवी वाला ताल्लुक कायम करता है, लेकिन उसे आदाब सिखाता है, और फरमाया बेहतरीन तरीके से सिखाता है, बदतमीजी नहीं करता, उसे डांटता नहीं है, और आदाब भी बेहतरीन किस्म के हैं जो सिखा रहा है। वअल्लमहा फअहसना तालीमहा, फिर उसे इलम की दौलत से अरास्ता पिरास्ता करता है, उसे कुरान का इलम देता है, हदीस का इलम देता है, अल्लाह के बारे में बताता है, अल्लाह के रसूल के बारे में बताता है, उसे दीन की तमाम मालूमात देता है,
और उसके बाद उसे आजाद कर देता है, फिर उससे शादी करता है। फरमाया उसके लिए भी दोहरा अजर है। दोहरा अजर किसके लिए? ये आखिरी नंबर क्या बताया था मैंने? लौंडी को इल्म दिया है, आदाब सिखाए हैं। इमाम बुखारी यहां पे ये पैगाम देना चाहते हैं कि अगर कोई लौंडी को इल्म दे, कुरान और हदीस की दौलत से रास्ता पर रास्ता करे, तो उसके लिए दोहरा अजर है। तो इसका मतलब यह है कि अपनी बीवी को जो लौंडी नहीं है, आप दीन के इल्म से रास्ता पर रास्ता करे, तो इसका कहीं ज्यादा ऊंचा मकाम और मर्तबा होगा। तो मेरे भाइयों, क्या आपने अपनी बीवी को कुरान की तिलावत सीखने के लिए मदरसे में भेजा? अपनी बहनों को भेजते हैं, अपनी बेटियों को भेजते हैं ताकि वो ये मकाम हासिल करें, वो ये शान हासिल करें जिसका तस्करा नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस में आया है। यही इमाम बुखारी अपनी सही में एक और बाप बांधते हैं, और उस बाप का मफहूम और खुलासा यह है कि क्या औरतों के लिए अलग से कोई दिन मुकर्रर करना जायज है, दुरुस्त है, ताकि उन्हें तबलीग की जाए, उन्हें कुरान और हदीस का इलम दिया जाए और वहां पे सिर्फ औरतें हों, मर्द ना हों। तो इमाम बुखारी रहमहुल्ला हदीस रिवायत करते हैं अबू सईद खुदरी से। अबू सईद खुदरी कहते हैं कि औरतों ने नबी अलैहिस्सलाम से कहा, अल्लाह के रसूल, ग़लबना अलैकर रिजाल, मर्द हमसे आगे निकल गए, हम पीछे रह गई हैं, ये हम पे ग़ालिब आ चुके। किस मामले में? अल्लाह के रसूल, आपसे इल्म लेने के मामले में, ये आपके करीब बैठते हैं, आपसे सवाल करते हैं, आपसे अहादीस सुनते हैं, आपसे तिलावत सुनते हैं, आपसे तफसीर सुनते हैं, और हम आपसे दूर हैं, हम इलम उस कदर नहीं ले पाती जितना इलम ये ले गए। तो आप हमारे लिए एक दिन मुकर्रर करें जिस दिन आप हमें वक्त दें ताकि हम अलहदगी में आपके साथ बैठ सकें। मकसद ये था कि औरतों ने कई ऐसे सवाल पूछने होते हैं जो वो मर्दों की मौजूदगी में पूछ नहीं सकती, तो चाहती है कि उन्हें अलग से टाइम मिले। नबी अलैहिस्सलाम ने औरतों को अलग से टाइम दिया, वाज़ो नसीहत की, शरीयत के अहकाम बताए, और उस मौका पे आपने ये हदीस बयान की थी। मेरे भाइयों, आपकी तवज्जो चाहूंगा, ये वो हदीस है जिसके ऊपर अमल करने वाली औरतें कितनी को होंगी? इतनी होंगी जितना नमक होता है किसमें, आटे में, कितना को नमक होता है। इतनी औरतें होंगी जो इस हदीस पे अमल करती हैं। हदीस क्या है? फरमाते हैं नबी अलैहिस्सलाम, जिस औरत से अल्लाह ताला तीन बच्चे बालग होने से पहले वापस ले ले और वो उस पर सबर करे, तो ये बच्चे जहन्नम की आग के सामने रुकावट बन जाएंगे, जहन्नम की आग में दाखिल होने से उसे बचा लेंगे। आपसे कहा एक औरत ने, अगर दो बच्चे हों, तो फरमाया दो बच्चे किसी औरत के फौत हो गए और वो उस पर सबर करें, तो ये दो बच्चे उसे जहन्नम की आग में जाने से बचा लेंगे। हां जी, को औरत है जो सबर करती हो, महीने के बाद तो सारी औरतें सबर कर लेती हैं, लेकिन पहले दिन से जब खबर मिले उसी वक्त से सबर करना, यह है हकीकी सबर। और मेरे भाइयों, यहां पे मुझे एक और हदीस याद आ रही है, तवज्जो से सुनिएगा, आपकी तवज्जो चाहूंगा, क्योंकि इस मामले में सुस्ती कर रही हैं मेरी बेटियां, आपकी बेटियां, मेरी बहनें, आपकी बहनें। हदीस की राविया जनाबे ज़ैनब हैं, और यहां पे भी एक औरत है जो हदीस बयान कर रही है, और मामला भी औरतों का है, और आज की मजलिस भी औरतों के बारे में है। ज़ैनब बिन्त उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि जब उम्मे हबीबा कौन है जी, हाथ खड़ा करें, जवाब नहीं देना, हाथ खड़ा करना, उम्मे हबीबा कौन है ये? हाँ, मुझे बच्चे का इंतजार था जी बेटा। और नहीं बाबा जी, आप मदद ना करें ना, ऐसे नहीं, बूटी नहीं,
कब्र में बूटी नहीं चलेगी जब कब्र में सवाल जवाब होंगे। हाँ जी जी बेटा कौन है ये? वो पीछे से बोल रहे हैं यार क्या करें आपकी, ये मुल्तान खुर्द में जनाब इम्तिहान ऐसे ही होते हैं जी। कौन शेख साहब ये पीछे से बता रहा हूं अच्छा हाँ जी बेटा उम्मे हबीबा कौन है, किसकी बेटी है ये? ये नहीं पता किसकी बेटी है। चलें बेटा आप खड़े हो गए तो इसलिए आप आ जाएं, जो जवाब आपने दिया था ठीक है लेकिन मेरी मर्जी के मुताबिक नहीं था। ये तो पता चल ही रहा था कि नबी इस्लाम की बीवी है लेकिन किसकी बेटी है? आए आप इनाम ले लें बेटा। हाँ जी ये कौन बताएगा? अब इनाम नहीं मिलना इसका फी सबीलिल्लाह जी। अबू सुफियान की, अबू सुफियान रजी अल्लाह तआला अन्हु की ये बेटी है कौन? उम्मे हबीबा बहन है किस सहाबी की? और बहन है किस सहाबी की? अमीरुल मोमिनीन जनाबे मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु की। तो ये उम्मे हबीबा इनके वालिद फौत हुए, मेरे भाई तवज्जो से सुनिएगा, वालिद फौत हुए 3 दिन गुजरे तो इन्होंने खुशबू मंगवाई और एक बच्ची के चेहरे पे लगाई, फिर अपने रुखसारों पे लगाई, अपने बाजुओं पे लगाई। फौत कौन हुआ है? कौन फौत हुआ है? बाप। और तीसरे दिन खुशबू लगा रही हैं और कसम उठा के कहती हैं अल्लाह की कसम मुझे खुशबू की कोई हाजत नहीं है लेकिन मैंने खुशबू इसलिए लगाई है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह हदीस सुनी थी कि कोई भी ऐसी औरत जिसका अल्लाह पे ईमान है और आहत पे ईमान है उसके लिए जायज नहीं है कि उसका कोई फौत हो और उसके फौत होने पे 3 दिन से ज्यादा शोक मनाए सवाए खावन के कि खावन फौत होगा तो 4 महीने 10 दिन तक शोक मनाना वाजिब है, जरूरी है, लाजमी है। इसके अलावा बेटा फौत हो या बाप फौत हो या भाई फौत हो 3 दिन से ज्यादा शोक मनाने की इजाजत नहीं। औरतों को ये तरबियत कहां से मिलेगी? मदारस से मिलेगी। स्कूल ये तरबियत नहीं देगा, मदरसा ये तरबियत नहीं देगा। अभी मैं कल ही एक क्लिप सुन रहा था इत्तफाक के साथ और मातब के साथ, यहां पे मैं नाम ले रहा हूं अगरचे ऐसा वाक्य बयान करते हुए नाम नहीं लेना चाहिए लेकिन ताकि आप बात समझ सके। मेरे सामने क्लिप आ गया मुर्तजा भुट्टो के कत्ल होने का। किसका? बोलिए जरा। बीबीसी का एक क्लिप है, उसमें वो बीबीसी का नुमाइंदा कहता है कि पीपल्स पार्टी के अब्दुल कादर पटेल कहते हैं कि जब मुर्तजा भुट्टो कत्ल हुए तो मैंने बेनजीर भुट्टो को देखा कि एक पांव में जूता है दूसरे पांव में जूता नहीं है और बिल्कुल ऐसे रो रही हैं जैसे कोई भी औरत अपने भाई के लिए रोती है। बेनजीर भुट्टो पढ़ी लिखी थी कि नहीं थी? जी पढ़ी लिखी थी लेकिन स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियां ये नहीं सिखाती कि नौहा नहीं करना। ये तालीम कहां से मिलती है? बोलिए, ये मदरसा से मिलती है, ये तालीम मस्जिद से मिलती है। उम्मे हबीबा ने यह तालीमात कहां से ली है? नबी अलैहिस्सलाम से ली है। और तीसरे दिन खुशबू लगा रही हैं, शोक के इख्तिताम का ऐलान कर रही हैं कि चौथे दिन शोक मनाना जायज। किसका शोक? बाप का। और ज़ैनब यही कहती हैं कि फिर मैंने एक और मंजर देखा कि ज़ैनब बिनते जाश, किस साहबिया का नाम लिया है? ज़ैनब बिनते जाश, उनके भाई फौत हुए। बोलिए कौन फौत हुए? भाई फौत हो जाए तो औरतों को नौहा करने से रोकना मुश्किल हो जाता है। ऐसे ही है ना, आपे से बाहर हो जाती हैं। आज मुझे कोई ना रोके, आज मुझे कोई ना मना करे। क्यों भाई, खैर है आज अल्लाह नहीं है? कहती आज मुझे कोई ना रोके। लेकिन ज़ैनब बिनते जाश को देखिए, 3 दिन तक अफसोस की हालत में नहीं,
और तीन दिन खत्म हुए खुशबू मंगवाई अपने रुखसारों पे लगाई बाजुओं पे लगाई और अल्लाह की कसम उठा के कहा कि मुझे खुशबू की कोई हाजत नहीं है, सिर्फ इसलिए लगा रही हूँ कि आमना के लाल ने कहा था वो औरत जिसका अल्लाह पे ईमान है आखिर पे ईमान है उसके लिए जायज नहीं है कि किसी भी मरने वाले का शोक तीन दिन से ज्यादा करे सवाए खामन के कि उसका शोक चार महीने दस दिन तक क्या है वाजिब है। यहां पे वाजिब है लेकिन यहां पे नहीं करती। बहुत सी औरतें खामंद का शोक चार महीने दस दिन तक नहीं मनाती, उससे पहले ही आजाद फिर रही होती हैं। और बाप की बारी आए बेटे की बारी आए तो शरीयत ने तीन दिन तक शोक मनाने की हुक्म नहीं दिया। वाजिब नहीं है, जरूरी नहीं है, इजाजत है। चौथे दिन इजाजत नहीं है। तो मेरे भाइयों अहादीस ये सिखाती हैं, मदरसा आपको ये सिखाएगा, मस्जिद आपकी बेटी को ये तालीमात देगी कि उसने शोक कैसे मनाना है, सब्र कैसे करना है। तो इसलिए मेरे भाइयों दीनी तालीम इसकी इस्लाम में बहुत ज्यादा अहमियत है। और नबी अलैहिस्सलाम ने जब औरतों को अलग से दर्स दिया है तो वहां पे यह हदीस बयान की है कि जिस औरत के तीन या दो बच्चे फौत हो जाए और वो सब्र करे तो ये बच्चे उसे जहन्नम की आग में दाखिल होने से बचा लेंगे। मेरे भाइयों दीनी तालीम औरतों के लिए बहुत ज्यादा अहमियत रखती है और इसके बहुत से फायदे हैं। दीनी तालीम से आरास्ता और बेरास्ता औरत मुआशरे में बहुत ज्यादा और बहुत अच्छा किरदार अदा कर सकती है। आइए एक ताबी का वाकया आपके सामने रखना चाहूंगा। पहले इसके कि मैं दीगर अहादीस की तरफ आऊं आपकी तवज्जो चाहूंगा। इमाम ज़हबी अपनी मशहूर मारूफ किताब सीयर आलामुन नुबला में इमाम सईद इब्ने मुसय्यब का वाकया नकल करते हैं जो ताबीन में से अफजल तरीन ताबी हैं, जो फुकहाए सबा में से एक हैं। ये सईद बिन मुसय्यब उनकी एक बेटी उसके लिए वक्त के बादशाह ने राब्ता किया कि अपने बेटे के लिए उसका रिश्ता चाहता हूं, बेटा भी वो जो मेरे बाद मेरी कुर्सी संभालेगा, इकदार पे फायद होगा, मेरे बाद खलीफा बनेगा, मेरे बाद बादशाह बनेगा। लेकिन सईद बिन मुसय्यब ने उसे रिश्ता बोलिए जरा नहीं दिया। आज हमसे कोई डॉक्टर बेटी का रिश्ता मांगे तुम्हारे मुंह में पानी आ जाता है। चाहे बेनमाज हो, चाहे शिर्क का इर्तिकाब करने वाला हो, चाहे बिदती हो, चाहे सूदी सूद को जैज करा देता हो, जैज समझता हो, लेकिन हम कहते हैं चले मेरी बेटी कोठी में जाएगी। हम दुनिया में बेटी को राहत देने के बारे में सोचते हैं, ये नहीं सोचते कि ये लड़का मेरी बेटी को जहन्नम की आग में लगाने का सबब बन सकता है। यहाँ पे सईद बिन मुसय्यब से वक्त के बादशाह ने अपने उस बेटे के लिए जो बादशाह बनने वाला है रिश्ता मांगा है, रिश्ता नहीं दिया। एक दिन उनका एक शगीर किनका बेटा ये बेटा बताएगा किसकी बात कर रहा हूं बेटा मैं, ये चार पांच जो बच्चे बैठे हुए हैं मैं किसकी बात कर रहा हूं जी। जी जी सईद बिन मुसय्यब अल्लाह आपको जाए खैर ने सईद बिन मुसय्यब का तस्करा हो रहा है तो सईद बिन मुसय्यब से बेटी का रिश्ता मांगा गया नहीं दिया। एक दिन उनका एक शगीर एक अरसे के बाद नजर आया। सईद बिन मुसय्यब कहने लगे तुम कहां चले गए थे? कहा शेख साहब मेरी बीवी फौत हो गई थी। इससे पता चला कि शादी के बाद भी इल्म लेना जायज है ना, और शादी के बाद इल्म लेना जायज है कि नहीं जायज? शादी के बाद भी इल्म ले, सारा टाइम बेगम को नहीं देना चाहिए, अल्लाह के लिए भी वक्त रखना चाहिए। जिसने ये बीवी दी है उस अल्लाह के लिए भी कुछ ना कुछ वक्त रहना चाहिए। तो सईद बिन मुसय्यब की मजलिस में बैठने वाला ये तालिब इल्म एक अरसे के बाद आया तो पूछा तो कहने लगा जी मेरी बीवी फौत हो गई थी। कहा मुझे क्यों नहीं बताया?
ताकि मैं भी जनाजे वगैरह में हाजिर होता। जब दर्स खत्म हो गया, लोग चले गए, सईद बिन मुसय्यब कहने लगे, ये बताओ कि तुमने शादी कर ली है। कौन सी शादी? दूसरी। आज तक दूसरी शादी का नाम लेना क्या है, जुर्म है। कहा दूसरी शादी कर ली है? कहने लगा शेख साहब, और मुझे कौन रिश्ता देगा, गरीब आदमी हूं, मेरे पास टोटल जो माल है वो 2 दिरहम होंगे या 3 दिरहम, इससे ज्यादा मेरे पास माल नहीं है, मुझे कौन रिश्ता देगा। कहा तुम्हें सईद बिन मुसय्यब देगा। और मदरसे के तालिब इल्म को रिश्ता देगा कौन? सईद बिन मुसय्यब देगा। कहा शेख साहब आप वाकई मुझे रिश्ता देंगे? कहा बिल्कुल। उसके बाद फिर शादी हाल का बंदोबस्त किया गया होगा, क्यों जी? कार्ड छपे होंगे, हाँ जी, और बीवी से जाके इजाजत ली होगी? नहीं। उसी वक्त खुतबा पढ़ा निकाह के लिए, खुतबा निकाह पढ़ा, दुरूद शरीफ पढ़ा, और फिर उस लड़के का निकाह अपनी बेटी से कर दिया 2 दिरहम के हक में। कितना हक महल है? 2 दिरहम। वो लड़का कहता है कि मैं अब अपने घर जा रहा हूं, रास्ते में सोच रहा हूं कि किससे कर्जा लूं, क्योंकि शेख साहब की बेटी ली है, किससे कर्जा लूं और शादी का इंतजाम कर सकूं। घर पहुंचा, मगरब की नमाज अदा की, रोजा रखा हुआ था, मगरब की नमाज के बाद खाना खाया। खाना क्या था? रोटी और तेल, रोटी और इनके सालन, सालन नहीं। कहते इतनी देर में दरवाजा खटका, मैंने कहा कौन? आवाज आई सईद। वो तालिब इल्म कहता है कि मेरे जहन में वो सारे सईद आए जिनको मैं मदीना में जानता था, वो सईद हो सकता है, वो हो सकता है, वो हो सकता है, अगर मेरे जेन में नहीं आए तो कौन नहीं आए? सईद बिन मुसय्यब। क्यों? वो जेन में इसलिए नहीं आए कि उनका 40 साल से ये मामूल था। कितने सालों से मेरे भाइयों? कि आप या तो उनको मस्जिद में पाएंगे या उन्हें उनके घर में पाएंगे, तीसरी जगह वो आपको नजर नहीं आएंगे। कहते हैं कि मैंने दरवाजा खोला तो सामने उस्ताद थी सईद बिन मुसय्यब। मैंने कहा आप कहां? मुझे बताते, मैं आपके पास हाजिर हो जाता। और जहन में ख्याल ये आ रहा है कि लगता है कि उस्ताद जी मदद करने आ रहे हैं कि निकाह खत्म। खतरा क्या लगा बोलिए? कि निकाह खत्म। घर में गए होंगे, मशवरा किया होगा, घर वाले नहीं माने होंगे या बच्ची नहीं मानी होगी, कोई मसला बन गया होगा, मदद करने के लिए उस्ताद जी घर में आ गए। लेकिन उस्ताद जी क्या कह रहे हैं? उस्ताद जी कह रहे हैं कि देखो तुम्हारा निकाह हो चुका, मुझे बर्दाश्त नहीं है कि तुम एक रात भी अपनी बीवी के बगैर गुजारो। हमारे यहां शादी के बाद बीवी के साथ बैठना वैसे ही जुर्म बन जाता है, क्यों जी? ऐसे ही है ना, शादी से पहले जायज है, क्यों? कजन है जी, फूफो की बच्चियां हैं, खाला की बेटियां, सलामता हो जाए, जरा एक दूसरे के ज़हनी ख्यालात के बारे में इल्म हो जाए। जो ही निकाह हो गया अब नहीं। और हमारे यहां क्या है जी, मंगनी हो गई, अब वो सारे काम जायज हो गया जो मियां बीवी वाले होते हैं, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। और अल्लाह से डर, अल्लाह को क्या जवाब देगा? जब तक तेरी बेटी का निकाह नहीं होता उसके लिए जायज नहीं है कि उस लड़के के साथ तन्हाई में बैठे और उसके साथ खुशगपियां करे। जरूरी बात सबके सामने कभी हो सकती है, लेकिन चूंकि अभी निकाह नहीं हुआ, इस लड़के लड़की का तन्हाई में बैठना, मोबाइल पे मियां बीवी के अंदाज में गुफ्तगू करना कतन जायज नहीं है। अगर ऐसा हो रहा है तो इसका जिम्मेदार इसका बाप है। सही तरीका क्या है जो सईद बिन मुसय्यब ने इख्तियार किया है?
उधर पेशकश की, उसी मौका पे निकाह पढ़ा दिया और अब घर में आ चुके हैं, दरवाजे पे खड़े हैं, कहते हैं तुम्हारी शादी हो चुकी। मेरे नजदीक ये जायज नहीं है कि तुम एक रात भी बीवी के बगैर गुजारो। उसके बाद पीछे हटे, लड़की उनके पीछे खड़ी थी, उसे आगे किया, अंदर धकेला, दरवाजा बंद कर दिया। वो तालिब इल्म कहता है लड़की बेचारी हया के मारे, शर्म के मारे जमीन पे गिर पड़ी और मैं पड़ोसियों की तरफ भागा उनसे मदद लेने के लिए कि अचानक बीवी घर पहुंच गई है। मेरी मां तक इतना पहुंची, मां मेरी आ गई, कहा तीन रातों से पहले, तीन दिन से पहले तूने इस लड़की के करीब नहीं जाना, इसे हाथ नहीं लगाना, इसे मेरे हवाले करो। मां उसे ले गई, तीन दिन तक तैयार किया और फिर मेरे पास लेकर आई। जब मेरी उससे मुलाकात हुई तो मैं क्या देखता हूं कि मदीना की खूबसूरत तरीन लड़कियों में से एक है, मदीना की उन अजीम लड़कियों में से एक है जो कुरान की हाफिज है, मदीना की उन अजीम लड़कियों में से एक है जो नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस की हाफिज है और खामन के हुकूक को बेहतरीन अंदाज में जानने वाली। यह है हमारा आज का मौजू। ऐसी लड़की कहां तैयार होगी, कौन से कॉलेज में, कौन सी यूनिवर्सिटी में, बताइए। और ऐसी लड़की कहां तैयार होगी, इस मदरसे में इंशाल्लाह तैयार होगी, ऐसे दीनी इदारों में तैयार होगी जो कुरान की हाफत भी हो, नबी अलैहिस्सलाम की हदीस को याद करने वाली हो, खामन के हुकूक को जानने वाली हो। कहते हैं कि एक महीने के बाद मैं शेख साहब के पास दोबारा गया, सलाम किया और उन्हें सलाम का जवाब दिया। जब मजलिस खत्म हुई पूछा कैसे हालात हैं, मैंने कहा बेहतरीन। फिर मैं वापस आ गया, पीछे से उन्होंने 20,000 दिरहम बतौर तोहफा मेरे घर में भेज दिए। मेरे भाइयों, इस वाक्य से सबक हासिल करें, बेटियों की शादियां किससे करनी है और बेटियों की तालीम और तरबियत का कैसे बंदोबस्त करना है। आज हमारी कोशिश होती है कि रिश्ता उसे दे जिसके पास जायदाद हो, प्रॉपर्टी हो, गाड़ियां हो, चाहे मुशरक हो, चाहे कब्रों को पूजने वाला हो, चाहे कब्रों का तवाफ करने वाला हो, चाहे फौजशुदा बुजुर्गों को मुश्किल कुशा, हाजत रवा, गौसे आजम मानता हो, चाहे बेनमाज हो। नहीं मेरे भाई, मदरसे का तालिब इल्म तौहीद पे कायम और दायम, नमाज की पाबंदी करने वाला, कबीरा गुनाहों से दूर रहने वाला, कुरान का हाफिज, अहादीस का एहतमाम करने वाला, उस डॉक्टर से, उस साइंसदान से, उस इंजीनियर से लाख दर्जे बेहतर है जिसे दीन के बारे में कोई इल्म नहीं है, जो नमाज का एहतमाम नहीं करता। मेरे भाइयों, उम्मे सुलेम का मैंने नाम लिया था, किसका नाम लिया था, औरत का किरदार क्या होना चाहिए। उम्मे सुलेम बेवा हो चुकी हैं, इनका पहला खामन फौत हो चुका है, पहले खामन का कौन नाम बताएगा, चले नहीं जी। और बाकी तकलीफ तो मेरी है ना, ऐसे तो ना करें ना। और ये जो तफसीलात आप बताई हैं, इनमें से जो तफसीलात जो मुझे मालूम चाहिए थी वो ये कि उनके पहले खावन का नाम क्या है, मालिक। ये मैं बता रहा हूं आपको बार बार, बस गौर करने की जरूरत है। कह तो रहा हूं अनस बिन मालिक की वालदा, किसकी वालदा, अनस बिन मालिक। तो मालिक क्या लगे फिर मुस्लिम के, खामन लगे। आए जी, आप अपना नाम ले सकते हैं। तो मेरे भाइयों, ये अनस बिन मालिक अपनी वालदा के बारे में बता रहे हैं, तो चाहूंगा आपकी।
कि उम्मे सुलेम को अबू तलहा ने निकाह का पैगाम भेजा। मेरे भाई, उम्मे सुलेम को निकाह का पैगाम किसने भेजा है? अबू तलहा ने। तो उम्मे सुलेम कहती हैं, अबू तलहा तुम्हारे जैसे मर्द का रिश्ता आए तो इनकार करना बहुत मुश्किल है, इनकार करना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं मुसलमान हूं, तुम गैर मुस्लिम हो, मेरा तुम्हारा निकाह इस हालत में हो मुझे गवारा नहीं है। अगर तुम कलमा पढ़ लो, ईमान ले आओ, मुसलमान बन जाओ तो तुम्हारा यही इस्लाम बतौर हक महर कबूल कर लूंगी, मजीद माल का मुतालबा नहीं करूंगी, मुतालबा एक ही है कि मुसलमान हो। अबू तलहा ने इस्लाम कबूल कर लिया और उम्मे सुलेम से शादी हुई। अबू तलहा ने इस्लाम के लिए कई कारनामे सर अंजाम दिए, लेकिन मेरे भाइयों मेरा सवाल यह है कि अबू तलहा के मुसलमान होने में सबब कौन बना और कौन बना? उम्मे सुलेम बनी है। अगर आज कोई ऐसा लड़का आपके घर में रिश्ते के लिए आता है जो बेनमाज है, जिसका अकीदा ठीक नहीं है, आप भी उससे मुतालबा कर सकते हैं कि 40 दिन तक 5 वक्त की नमाजें अपने मोहल्ले की मस्जिद में अदा करके दिखाओ, तब तुम्हें मेरी बेटी का रिश्ता मिलेगा। और अकीदा फुला आलम दीन के पास जाकर सीखो, 1 महीने तक मैं तुम्हें रिश्ता दे दूं। तो मेरे भाइयों, औरत का यह किरदार है मर्दों की इस्लाम में। उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा, उनके बारे में अबू सलमा कहते हैं, अबू सलमा बिन अब्दुल रहमान बिन औफ, बुखारी शरीफ की रिवायत है, मुस्लिम में भी आई है, कहते हैं कि मैं उम्मुल मोमिनीन आयशा के पास गया और एक उनका रजाई भाई गया। कौन गया? ये रजाई भाई क्या होता है ये बच्चे बताएंगे, ये बच्चे छोटे छोटे, ये रजाई भाई क्या होता है? कोई छोटा बच्चा बताए भाई, दूध के लिहाज से भाई, किस लिहाज से? दूध के लिहाज से भाई। अबू सलमा कहते हैं मैं और जनाबे आयशा का रजाई भाई उनके पास गए और उनसे सवाल किया गुसल करने के बारे में कि नबी अलैहिस्सलाम गुसल में कितना पानी इस्तेमाल करते थे और कैसे गुसल करते थे। तो ये कहते हैं अबू सलमा बिन अब्दुल रहमान बिन औफ कि उम्मुल मोमिनीन आयशा ने हमारे सामने गुसल किया, सर पे पानी डाला और बताया कि नबी अलैहिस्सलाम इस अंदाज से गुसल किया करते थे, 3 बार पानी डाला और पानी कितना इस्तेमाल किया? 1 सा। कितना पानी इस्तेमाल किया और 1 सा कितना बनेगा मेरे भाइयों? कौन बताएगा खड़ा कर, 1 सा कितना बनता है? जी चार मुद, जी चार मुद का 1 सा बना, लेकिन किलो के लिहाज से बताएं, लीटर के लिहाज से बताएं। अंदाजा जो है वो 2.5 किलो का है, 2.5 लीटर का है, ये एक अंदाजा है। इतने पानी से उम्मुल मोमिनीन आयशा ने गुसल किया और साबित किया कि नबी अलैहिस्सलाम इतने पानी से गुसल कर लिया करते थे। मतलब ये है कि पानी जाया, और मेरे भाई पानी जाया, हमारा वुदू कितने पानी से होता है जी? 10 लीटर तो हम इस्तेमाल कर ही लेते हैं ना, और नबी अलैहिस्सलाम 2.5 लीटर से गुसल कर लिया करते थे, पानी जाया नहीं करते थे। ये तरीका गुसल का किसने सिखाया? बोलिए जरा, उम्मुल मोमिनीन आयशा ने किनको सिखाया? मर्दों को, अबू सलमा को, अल्लाह आपको जाए खैर दे बेटा, अबू सलमा को और अपने करजाई भाई को। तो यह है औरतों का किरदार मुआशरे की इस्लाह में, गुसल का तरीका उम्मुल मोमिनीन आयशा बता रही हैं और साबित कर रही हैं कि सिर्फ 1 सा से गुसल करना मुमकिन है, नामुमकिन नहीं है। यह हदीस बड़ी अजीम हदीस है
और इस पे हमारे भाइयों ने इतराज कर डाला। किन्होंने? मुनकरीन अहादीस ने। कहते हैं देखो जी बुखारी की हदीस है और क्या कहा जा रहा है जी, ऐशा ने मर्दों के सामने गुस्ल किया। क्यों जी? औरत मर्दों के सामने गुस्ल करे ये मुनासिब है? तो मेरे भाई इस हदीस पे इतराज किया गया है, इस इतराज का जवाब कौन देगी? हमारी बेटी देगी, हमारी माँ देगी, हमारी बहन देगी, हमारा बेटा देगा। कब देंगे? जब दीन का इल्म हासिल करेंगे। तो जवाब क्या है? पहले नंबर पे इसी हदीस के अल्फाज हैं, अबू सलमा कहते हैं कि हमारे दरमियान और उनके दरमियान पर्दा था। क्या था? बोलिए, पर्दा था। लेकिन सवाल पैदा होगा अगर पर्दा था तो फिर गुस्ल कैसे देखा? अगर इनके उनके दरमियान पर्दा है फिर उन्होंने गुस्ल का मंजर कैसे देखा? जवाब यह है कि उन्होंने देखा कि उम्मुल मोमिनीन ऐशा सर के ऊपर पानी कैसे डाल रही है। नीचे वाला जिस्म का हिस्सा उन्होंने नहीं देखा, सर देखा, चेहरा देखा। अब सवाल पैदा होगा चेहरा देखना कैसे जायज हो गया? हाँ जी, अबू सलमा ने उम्मुल मोमिनीन ऐशा को देखा कि वो गुस्ल कर रही हैं, उनके लिए देखना क्यों कर जायज हुआ? जवाब कौन देगा? यार जी रजाई भाई हैं जी, इधर से हाथ खड़े हुए थे जी, समझ नहीं आ गई? रजाई भाई, रजाई भाई जी, भतीजे। हाँ जी, और चले तुक्का लगाते जाएं, जितने रिश्ते हैं गिनवा दें। भांजे हैं, क्या लगते हैं? रजाई भांजे हैं, उनके दूध के लिहाज से रजाई भांजे हैं। इसलिए उन्होंने ये मंदिर देखा है, इसलिए हदीस के ऊपर कोई इतराज बनता? बोलिए, हदीस पे कोई भी इतराज बनता? मेरे भाइयों, आज का जमाना फितनों का जमाना है, बहुत सी अहादीस पे इतराज हो रहे हैं, इनका जवाब कौन देगा? आपने देना है, आपकी बेटी ने देना है, आपके बेटे ने देना है। आप ये फख्र करते हैं कि मेरी बेटी ने मुल्तान खुद को टॉप किया है, चकवाल को टॉप किया है, पिंडी को टॉप किया है। मजा तब आएगा जब आप हमें ये बताएंगे कि मेरी बेटी कुरान की हाफिज़ा है, बुखारी शरीफ हिफ्ज़ कर चुकी है, उसने औरतों को वुजू का तरीका सिखा दिया है, उसने जनाबत का तरीका सिखा दिया है, उसने हैज का तरीका सिखा दिया है। तब हम आपको शबाश देंगे, तब हम आपको कहेंगे कि इंशाल्लाह ये बेटी आपको जन्नत में लेकर जाएगी। मेरे भाई, उम्मुल मोमिनीन ऐशा से कहा गया, आपको नींद आ रही? मेरे ख्याल में थक गए, और कुछ भाइयों ने तो मोबाइल खोले हुए हैं। और भाई अल्लाह से डरे, कम से कम हमसे तो छुपा लें दो मिनट के लिए, कोई इज्जत रखे हमारी, हमें पता चले कि आप हमारी गुफ्तगु सुन रहे हैं। शेख साहब, कितना टाइम मिल गया? असल में मेरा टाइम पहले ले लिया गया है, मेरे लिए कुछ बचा नहीं, मेरे लिए वो लोग बचे हैं जो आप बेचारे खाने का इंतजार कर रहे हैं ये सोने का। तो बहरहाल अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हुमा के बारे में सुना उम्मुल मोमिनीन ऐशा ने कि वो कहते हैं कि औरतें जब गुस्ल करें तो सर के बालों को खोला करें। सर के बालों को क्या किया करें? यानी कि जब गुस्ले जनाबत करें तो मेलियां खोल लें, जो बालों की चोटियां बना रखी उन्हें खोलें ताकि पानी अच्छी तरह पूरे सर में दाखिल हो, हर बाल पूरे का पूरा गीला हो जाए, तर हो जाए। ये फतवा किसने दिया बेटा? ये फतवा किसने दिया है? अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस ने। चले यार, इस बच्चे को इनाम दे दें, दे दें, आए बेटा शाबाश। अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस ने फतवा दिया उम्मुल मोमिनीन ऐशा, औरत का किरदार, औरत का किरदार, औरतें अगर इल्म रखती हो तो मर्दों की इस्लाह कर सकती हैं,
उम्मुल मोमिनीन आयशा ने अब्दुल्लाह बिन उमर बिन हास के फतवे पे एतराज किया और कहा मुझे ताज्जुब होता है अमर अब्दुल्लाह बिन उमर पे ये फतवा देते हैं कि गुस्ले जनाबत के मौका पे औरतें अपने सर के बालों को खोले और ये सीधा ये फतवा क्यों नहीं दे देते कि जब भी गुस्ल करे सर के बाल मंडवा दे सर के बालों को मंडवाने का फतवा दे दे। तो उम्मुल मोमिनीन आयशा ने अब्दुल्लाह बिन उमर बिन हास के फतवे को गलत करार दिया एक औरत ने, जबकि अब्दुल्लाह बिन उमर सहाबी हैं, आदीस लिखने वाले नबी अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठने वाले, लेकिन उनका फतवा हदीस के मुताबिक नहीं था तो उसकी इस्लाह फरमाई है उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने। मेरे भाइयों, औरत का मुआशरे में किरदार क्या है, आइए एक और नमूना सुनिए। सुलह हुदैबिया, जानते हैं सुलह हुदैबिया को? और सुलह हुदैबिया जानते हैं कब हुई थी, किस साल? चलिए बताएं हिजरत का कौन सा साल था। जी अगर आपको किसी ने बताया नहीं है तो फिर आप आगे आ जाए। सुनिएगा मेरे भाइयों, सुलह हुदैबिया ये किस साल हुई है, इसकी मुनासिबत क्या है? नबी अलैहिस्सलाम को मक्का से हिजरत करके मदीना आए 6 साल हो चुके हैं। मदीना देखने को दिल चाहता है, बैतुल्लाह का तवाफ करना चाहते हैं। ख्वाब आया कि आप तवाफ कर रहे हैं, सहाबा इकराम को हुक्म दिया तैयारी कर लो, हम उमरे के लिए जा रहे हैं। सहाबा इकराम ने हराम बांधे, आप निकले हुदैबिया के मकाम पे पहुंचे, मक्का वालों से मुदाखलात किए कि हमें उमरा करने दो। उन्होंने कहा नहीं। आखिर फैसला ये हुआ कि इस साल उमरा नहीं हो सकेगा, आइंदा साल कर लेना। अब नबी अलैहिस्सलाम सहाबा इकराम से कहते हैं कि उठो अपने जानवर कुर्बान कर दो, ऊंटनियां कुर्बान करो, सर के बाल मूंद लो और हलाल हो जाओ, वापस मदीना चलेंगे। नबी अलैहिस्सलाम ने आदर एक बार दिया, सहाबा इकराम गुम सुम बैठे हैं जैसे उन्होंने अल्लाह के रसूल की हदीस सुनी ना हो, आपका आदर सुना ही ना हो। आपने फिर आदर दिया, सहाबा इकराम परेशान गमगीन, नबी अलैहिस्सलाम की हदीस पे तवज्जो नहीं है। तीसरी बार आपने हुक्म दिया, सहाबा इकराम उसी तरह खामोश बैठे हुए, हरकत नहीं कर रहे। नबी अलैहिस्सलाम परेशान हो गए, अपने खेमे में दाखिल हुए, उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा के पास गए। औरत का किरदार मुआशरे में, उम्मे सलमा से कहा, उम्मे सलमा मैं 3 दफा आदर लेकर आया हूं, मेरे आदर की किसी ने परवाह नहीं की। उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा जानती हैं कि सहाबा इकराम गमगीन हैं, परेशान हैं, टेंशन का शिकार हैं, इसलिए उनकी तवज्जो नहीं है कि अल्लाह के रसूल क्या कह रहे हैं, क्योंकि वो इस नियत से आए थे कि इस साल उमरा करेंगे, तवाफ करेंगे, अल्लाह का घर देखेंगे। जब इस एजाज से महरूम हुए, चाहे आर्थिक तौर पे, उन्होंने इसकी टेंशन ली, परेशान हुए, गमगीन हुए। तो उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा मशवरा दे रही हैं, एक आलमा बीवी कैसा मशवरा देती है। उम्मे सलमा कहती है अल्लाह के रसूल क्या आप ये चाहते हैं कि आपके सहाबा जानवर कुर्बान करें, सर के बाल मूंद लें, तो फिर आप मेरी बात माने, आप इन्हें जुबान से आदर ना दें, आप अमली तौर पर ये करें, ये सब आपकी पैरवी करेंगे, ये आपका कलमा पढ़ने वाले, आप पे जान निसार करने वाले, आपके नक्शे कदम पे चलने वाले, आपसे सच्ची मोहब्बत करने वाले हैं, कोई भी पीछे नहीं रहेगा। और वही हुआ जो उम्मे सलमा ने कहा था। नबी अलैहिस्सलाम ने अपना जानवर कुर्बान किया, एक आदमी को बुलाया, उसने आपका आपके सर के बाल मूंदे, सब सहाबा किराम उठे, हर एक ने अपना अपना जानवर कुर्बान किया और अपने सर के बाल मंडवा दिए, नबी अलैहिस्सलाम की हदीस पे अमल करने का हक अदा कर दिया। पता क्या चला कि ये अजीम मशवरा किसने दिया था?
उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला ने, यह है औरत का किरदार। जब आपकी बीवी वो होगी जिसके पास कुरान का इल्म होगा, अहदीस का इल्म होगा, दीन का इल्म होगा, मेरे भाई आपके लिए मुफीद होगी, दुनिया में भी आपके लिए मुफीद होगी, आहरत में भी इंशाल्लाह आपके बच्चों को जन्नत में ले जाने का सबब बनेगी, आपके बच्चे के कुरान के हाफिज बनने का सबब बनेगी, आपके बच्चे को आलमे दीन बनाने का सबब बनेगी। इसलिए आप रिश्ता लें तो आलमे दीन लड़की का, आप इल्म दें अपनी बच्ची को तो कुरान का दें, अहदीस का दें। ये मदरसा आपकी बच्चियों का मुंतजर है, आपकी तरफ से मदद का मुंतजर है, मदद हर लिहाज से, हर एतबार से। इस मदरसे को आबाद करने में हिस्सा लें, अपना किरदार अदा करें। मैंने अभी अपनी आधी तकरीर की है, आधी बाकी है, वो आपको माफ करता हूँ क्योंकि आप थक चुके हैं, मैं आपके चेहरे पढ़ रहा हूँ, इसलिए मैं इसी पे इत्तफाक करता हूँ और आप लोगों के लिए दुआ करता हूँ, अपने लिए, अपने इन मशायख के लिए, कि अल्लाह ताला हम सब की यहाँ पे हाजिरी कबूल फरमाए, हमारा यहाँ पे बैठना कबूल फरमाए, जो हमने कहा, जो हमने सुना, अल्लाह ताला उसे शर्फ कबूलियत बख्शे, अल्लाह ताला इस इदारे को आबाद फरमाए और यहाँ पे अल्लाह करे कि तौहीद और सुन्नत की कई शमे जले और पूरे इलाके को रोशन कर दे। अल्लाह ताला इस इलाके के मशायख की हिफाजत करे, हमारे शेख मौलाना अल्ताफ रहमान साहब, शेख मुतीउर रहमान साहब और शेख अबू साद अब्दुल रऊफ साहब, शेख अब्दुल रज़ाक साहब, दीगर बड़े बड़े उलमाए किराम स्टेज पे मौजूद हैं। अल्लाह ताला इनकी जिंदगी में बरकतें डाले, इनके इलम में बरकतें डाले और हम सबको अल्लाह ताला इनके इलम से फायदा उठाने की तौफीक बख्शे। या अल्लाह जितने मुसलमान मरीज हैं सबको शिफा दे, जो परेशान है या अल्लाह उनकी परेशानियां दूर फरमा, या अल्लाह जो मुसलमान फौत हो चुके हैं उनकी कब्रें मुनव्वर फरमा, उनकी कब्रें कुशादा फरमा, उनकी कब्रों पे अपनी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमा। या अल्लाह हम में से हर एक को अपने घर की चार दीवारी में शरीयत नाफिज़ करने की तौफीक दे। या अल्लाह हमको तौफीक दे कि हम अपने बच्चों को कुरान का हाफिज़ बनाएं, दीन का आलम बनाएं, कुरान और हदीस के इलम से उन्हें रास्ता और फिरास्ता करें। या अल्लाह हमारे बच्चों को नमाजी बना, उन्हें तौहीदी बना। या अल्लाह हम सबको जब भी मौत देना इस्लाम पे देना, तौहीद पे देना, ईमान पे देना। वा आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।